दोस्तों, क्या आप जानते हो ये प्लांट पथरी तोड़ देता है। इस प्लांट का नाम है ब्रायोफिलियम। इसके पत्ते से नए प्लांट उग जाते हैं और ये आयुर्वेदिक मेडिसिन प्लांट है। इसके बेनिफिट्स है किडनी स्टोन में मदद करता है, जख्म और जलन पर लगाया जाता है, कफ कोल्ड में काम आता है, नेचुरल मेडिसिन प्लांट है ये। और ऐसे ही नए नए प्लांट्स की जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। हमारे साइड इसे पत्थर चट्टा बोलते हैं। आपकी लोकल लैंग्वेज में इसे क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगले वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर पत्ता गिरा है। इसे कुछ दिन के बाद यहाँ पे एक नया प्लांट उगना शुरू हो जाएगा।